भाई को सपोर्ट करो भाई। थैंक यू भाई बहुत मेहनत कर रहे हैं भाई। अरे थैंक यू, ऐसे ही करते रहो भाई मेहनत। थैंक यू सो मच भाई ने बोल दिया ना हो जाएगा मेहनत। तेरा क्रेज है ना भाई वो ऑसम भाई ZX का Z900 राइडर, जो कि पता ही रहेगा मुंबई की राइडर है अपने। तो भाई ये जो मैं ब्लॉग स्टार्ट कर रहा हूँ ना, ये थोड़ा मीटअप का है। Z900 राइडर, जो कि पता ही रहेगा मुंबई की राइडर है अपने। तो इधर अपनी गाड़ी पार्क की है, अपने SP भाई भी दे रही है, तो अभी आने वाले वो थोड़ी देर में। तो देखते हैं 3 सुपर बाइक ये बोल रहे आ रहे हैं, बात हो गई है फ़ोन पे हमारे उनसे, तो थोड़ा वेट करके देखते हैं। जब तक के लिए बात करते हैं हमारे SP भाई। तो एक्चुअली रुके हैं छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट के यहाँ पर, और सामने डोमेस्टिक एयरपोर्ट है। यहाँ पे हमारे SBN भाई है जो कि वेट कर रहे कब से। और ये है वो हाईवे जहाँ से आने वाले हैं Z900 राइडर भाई। आते रहेंगे, वैसे तो आ जाना चाहिए अब तक का, बिकॉज सुपर बाइक है ना, तो स्पीड कुछ ज़्यादा है उसकी। तो यहाँ पे थोड़ा सा अभी करते हैं वेट। 1 hour later भाई फाइनली हम लोग रुके थे, और सामने ही भाई अपनी बीस्ट है। SBN भाई भी यहीं पर है सामने अपनी बीस्ट कावासाकी निंजा ZX10R। और ओ भाई साहब अपने Z900 भी यहाँ पर दिख रही नहीं है प्रॉपर, यहाँ आप दिखेगी। चलो मिलते हैं पहले सबसे। क्या खतरनाक दिख रही है यार। आपके भाषा में कैसा बोलते हैं? बोलते हैं नमस्कार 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 बोलते हैं। अच्छा बंगाल और आपका भाषा सेम ही है क्या? तो काइंड ऑफ थोड़ा बहुत सेम है। अच्छा, और मेरा सेमी भी तो हमेशा उसी भाई का भी थोड़ा बहुत सेम है। और वैसे दिनों तो वो आपको बुलाए थे दिनों से राजी हुए। हाँ तो भाई तो गाइस अभी वेलकम कर, तो आपको आशा माने के लिए। अरे डेफिनेटली मैम आएंगे पक्का। SBN भाई भी चलाने वाले ZX10R, और हम चलेंगे अपनी स्कूटी। मैंने नाम जेरी रखा है, मेरे को पता है। मुझे भी पता है। एंड इसका पहला अपना S1000 RR जल्दी, अगर मे भी कल परसों मिलेंगे तो S1000 RR भी राइड देंगे भाई को। सबसे फेवरेट तो मेरी खुशी है, खुशी तो बारिश में मोस्टली मैं निकालता हूँ। चलो आराम से जाते हैं। अभी निकल रहे हैं तो भाई काफ़ी खतरनाक लगता है भाई, खतरनाक। चलो जी मैं भी अभी निकलता हूँ गाड़ी पे सीधा। तेरा क्रेज है ना भाई वो ऑसम भाई ZX का। अली भाई खड़े थे ब्रिज के वहाँ पे, हाँ देखा मैं। यहाँ पर 2 कावासाकी निंजा, ये अपनी स्कूटी में यहाँ पर है ओमना की। तो भाई क्या कतई जहर दिख रही है। तो यहाँ पर है अपनी ZX10R, यहाँ पर है Z900 800 है, सॉरी भाई ये 800 है, बट सेम ही लगती है ना, 900 सेम ही लगती है ना, बट हाँ। और अपनी RC200 और अपनी एक और ZX10R आगे, और अपने Z900 राइडर भाई सामने, एंड हमारे SBN भाई यहाँ पर है। यहाँ पे अली भाई हम लोग के सामने से निकले थे।
सब लोगों को आपको सब लोग पक्का पक्का आएंगे भाई, सारे बाइक लेके एकदम आसाम के पूरा। अरे पक्का पक्का। और यहाँ पे अपनी एक्टिवा गाइस, यहाँ पे अपने हस्बैंड भाई है। हस्बैंड भाई थोड़ा हेलमेट और में रखे रहे। और यहाँ पर अपनी ZX स्प्लेंडर Z800, एक और ZX स्प्लेंडर एंड 200 RC। मेरी चर्च। हाँ, माउंट मेरी चर्च। अभी यहाँ पे मेला लगा था, अभी 2 दिन पहले था कुछ। अच्छा, माउंट मेरी के यहाँ पर बहुत क्राउड बहुत था। यहाँ पे अपने Z900 भाई शूट कर रहे थोड़ा। ओके भाई, रास्ते में जो भाई मैं डर गया था पूरा। अभी निकलते हैं यहाँ से सीधा और चलते हैं बैंड स्टैंड। भाई सब राइडर्स तो रेडी है भाई, एंड सुपर बाइक्स भी रेडी है। तो चलो निकलते सीधा। मैं भी ऑन कर लेता हूँ और किक मार लेता हूँ, बिकॉज इसमें बैटरी मेरी नहीं है, मतलब ख़राब वाली बैटरी है। चलो जी। तो एक एक करके निकलेंगे, बूम बूम। क्रेज है ना भाई ZX स्प्लेंडर का, वो नेक्स्ट लेवल है। पब्लिक तो ऐसा घूर घूर के देख के जा रही है ना भाई, बिकॉज एक है नहीं 2 है। तो पहले अपनी ZX स्प्लेंडर निकल रही है भाई यहाँ से। भाई मैं मेरी गाड़ी चालू कर लेता हूँ। खड़ी अपनी Z900 भाई की ZX स्प्लेंडर एंड KTM RC 200, ZX स्प्लेंडर भाई Z800, और ये अपनी है भाई एक्टिवा खड़ी कर दी भाई बीच में लाके मैंने। कोई बात नहीं, लेकिन ठीक ठाक लग रही है फिर भी। क्या लुक आ रहा है भाई, कतई जहर। यहाँ से ZX स्प्लेंडर, यहाँ से कौन सी गाड़ी आ रही है भाई, कोई बात नहीं, बट फिर भी। भाई यहाँ पे अपनी ZX स्प्लेंडर है और यहाँ पे अपने Z900 राइडर। क्या लग रहा है भाई? भाई खतरनाक। मतलब पहले हाथ देने में थोड़ा डर लगा था, लेकिन अभी फ्री हो गया। हाँ, वो थोड़ा इसको टाइम लगता है भाई। हाँ, और बेंटली चलाते रहता ना, ये थोड़ा हल्का ही फील हो रहा है मुझे। कंपनी आहे कंपनी आहे? हाँ, तोच पण बघा ना, हे बघा SC प्रोजेक्ट आहे। कंपनीचे सेगमेंट 4 है ना, साउंड भरपूर है। 800 वाला, तो भाई ये जो Z800 वाला राइडर है ना, इतना अच्छा रैप किया ना भाई कि पब्लिक में पुलिस भी आ गई और ZX स्प्लेंडर दोनों के साथ साथ अपनी एक्टिवा भी जब्त कर ली थी थोड़ी देर के लिए। तो अभी चलते सीधा थोड़ा अंदर, कुछ खाने के लिए जा रहे हैं अंदर। लेट्स सी भाई, तो चलो कुछ जाके खाते पहले। गणपति बप्पा मोरया। तो लेट्स सी, देखते हैं यहाँ पे क्या सीन है। मेरा सबका तो एडवांस वाला हेलमेट है, तो मैं भी मेरा छोटा हेलमेट रख देता हूँ बीच में। हाँ हाँ, तो सबके हेलमेट के साथ साथ अपना भी हेलमेट यहीं पर है। 1 hour later. सबका अभी खाना हो गया कंप्लीट। अभी सब लोग करते हैं बाइक स्टार्ट।
एंड निकलते भाई घर पे सीधा। एंड एसबीएन भाई को तो मैं ड्रॉप करके आता हूँ एसबीएन भाई को, और टाइम तो बहुत हो गया एक्चुअली, तो अभी निकलते सीधा एंड करते हैं ब्लॉग को स्टॉप। और ये अपने Z900 भाई की बाइक, जो कि भाई का हेलमेट यहाँ पर है। तो ठीक है चलते हैं, चलो भी सब निकलते हैं यहाँ से। ओके ठीक है, भाई को सपोर्ट करो भाई। थैंक यू भाई। भाई बहुत मेहनत कर रहे हैं भाई। अरे thank you। ऐसे करते रहो भाई, मेहनत। थैंक यू सो मच भाई ने बोल दिया ना, हो जाएगा मेहनत। ओए एक फोटो ले दो तो ठीक है। प्लान करते हैं, अगर कल परसों कुछ भी होता है जाने से पहले तो एक राइड पक्का होगा का पक्का, ठीक है। चलो बाकी आई हो पक्का लगा रहेगा आज दिन। बहुत भाई बहुत मजा आया ना, 1 साल के बाद चला। चलो फिर चलते हैं। तो अभी भाई निकल रहे हैं, हम लोग भी निकलते हैं। अपनी भी हायाबुसा उस साइड खड़ी है वैसे, वो भाई आगे। चलते भाई। चलो यहाँ पर है अपना GoPro का सेटअप, जो कि सही है। तो सेट बहुत मुश्किल से किए थे जुगाड़ करके इस पे। तो भाई इस ब्लॉग को ना मैं यहाँ पे स्टॉप करता हूँ, बिकॉज जो Z900 राइडर भाई से मीटअप हो गया था उसका तो हो गया अभी सीधा हम लोग करते इसको स्टॉप एंड करते ब्लॉग को कंटिन्यू। मैं नेक्स्ट ब्लॉग कंटिन्यू करूँगा, इसको यहीं पे स्टॉप करता हूँ, ठीक है। और जैसे कि Z900 भाई ने बोले सब्सक्राइब कर लेना, और एसबीएन भाई के भी ब्लॉग बहुत सारे पेंडिंग पे है, भी आने वाले मेरे चैनल पे, तो बने रहिए। चलिए फिर निकलते हैं। तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का से दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।